Very good morning, children. Welcome to the psychology classroom. I hope you all are well and fine. I just expect from you all that you all are working very hard toward your studies. Children, in this pandemic situation, we have to be very much positive and being focused toward your studies is your priority. Under so many distractions, we are hearing the news day by day. The situations are getting changed. These all things are very uncertain and unpredictable. So when anything which are unpredictable and uncertain, it affects a lot. But in this situation also, we have to maintain our positivity and work toward it. We are successfully discussing the chapter therapeutic approaches. The topics which we have discussed already, like we have discussed about what is the meaning of psychotherapy, who are the important person in this therapy process. We have discussed what are the goals of psychotherapy. What are the characteristics, important characteristics? We have also discussed the therapeutic alliance. We have discussed the components and psychodynamic therapy in detail. So these are my previous one videos. Now in the today video, I am going to discuss with you a new therapy whose name is please note it down the topic in your copy. It is a behavior therapy. So today we will going to discuss about the behavior therapy. Therapy. Here the word is behavior. I think this is a word which you have studied about so many times. You have studied this term in class 11 also. And we know that psychology is all about the study of human behavior. So behavior is something, a response which you give toward the stimulus. It is observable and it is measurable. So, when this therapy is given to the client and what is the usefulness of this therapy? You all know behavior therapy kya hai? When any person start behaving maladaptive behavior, a behavior which are not adaptive, which are not good, a malfunctioning behavior, a maladaptive behavior. So person kya kar rahe hain? Maladaptive behavior kar rahe hain, ill functioning behavior kar rahe hain. So in order to change their maladaptive behavior into adaptive one and ill functioning behavior, malfunctioning behavior into a functioning one, we apply the behavior therapy. It is a therapy which can be used for the modification. For the modification. So, in order to change the maladaptive behavior into adaptive one, we use the behavior therapy. Behavior therapy kaise function karti hai, that what we have to understand, and we also understand about some behavioral techniques, okay, in this particular video and topic. So
लेट अस बेसिकली एज द साइकोडायनामिक थेरेपी व्हेन वी आर स्टडीइंग द साइकोडायनामिक थेरेपी इट इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स द इंट्रोडक्शन पार्ट मेथड्स ऑफ एलिसिटिंग द ट्रीटमेंट मोडालिटी एंड ड्यूरेशन सिमिलरली द बिहेवियर थेरेपी इज ऑल्सो डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स सो यू शुड नोट इट डाउन दीज थ्री पार्ट चिल्ड्रेन द फर्स्ट पार्ट में आप इसके इंट्रोडक्शन को नोट आउट करोगे वी विल डिस्कस अबाउट द इंट्रोडक्शन देन इंट्रोडक्शन के बाद हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे मैथड ऑफ ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट कैसे होता है मैथड ऑफ इंट्रोडक्शन मैथड ऑफ ट्रीटमेंट And the last one is behavioral techniques. Behavioral techniques. So, इस तरीके से हम लोग इसे डिस्कस करेंगे फाइन इंट्रोडक्शन मैथड ऑफ ट्रीटमेंट बिहेवियल टेक्निक्स बिहेवियल थेरेपी आई होप आपको मेरी बातें समझ में आई होंगी यू अंडरस्टैंड माय पॉइंट व्हाट इज बिहेवियर क्यों बिहेवियर थेरेपी का यूज हो रहा है कहाँ यूज होता है सी चिल्ड्रन एवरीथिंग इज अबाउट द बिहेवियर ओके एवरीथिंग इज डिपेंड एंड गवर्न ऑन द बिहेवियर एज यू रिस्पॉन्ड टू वर्ड द स्टिमुलस तो कहीं ना कहीं मैलाडैप्टिव बिहेवियर होता है तो इसलिए प्रॉब्लम होती है सो स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट से So I'm going to rub it with the hope कि आपने ये point note down किया होगा Always take a screenshot children और note it down. Introduction पहले पढ़ेंगे इसके कुछ points होंगे जिसको आपको note down करते रहना है Behavior therapies postulate that psychological de-stress arises because of faulty behavior pattern or thought pattern. I told you that behavior therapy कहती है कि psychological de-stress जो होता है वो इसलिए arouse होता है क्योंकि faulty behavior pattern. तो psychological de-stress का reason आप ये लिख सकते हैं psychological de-stress या disorder कह लो psychological de-stress का reason है रीजन क्या है फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न दिस इज द रीजन चिल्ड्रन फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न ठीक है It is therefore focused on the behavior and thought of the client in the present. The past is relevant only to the extent of understanding the origin of the faulty behavior and thought pattern. A very important part of this behavior therapy is again the second point. It more focuses on the present. Just like psychodynamic therapy जो थी वो past पे ज़्यादा focus करती थी कि what is the past event which happened in the person's life what is the past because of that past event what unconscious thoughts and feeling the person is having what is the intra-psychic conflict the person is facing those jo jitne bhi psychodynamic therapists the unka focus usi cheezon pe tha but behavior therapist maximum time focus on the present they focus on the present problem abhi kya ho raha hai so past is not activated here Only the faulty patterns are corrected in the present. Clinical application of learning theory principle constitute behavior therapy. Behavior therapy consists of a large set of specific technique and intervention. It is not a unified theory which is applied irrespective of the clinical diagnosis or the symptom present. The symptom of the client and the clinical diagnosis are the guiding factor in the selection of the specific technique. Of the intervention to be applied. The third point related to the behavior therapy में ये माना ये मानते हैं कि psychological distress का कारण है faulty behavior pattern. Present पे focus करते हैं past activate नहीं होता past is not activated. The third point behavior therapy का very important point the सिम्टम ऑफ द क्लाइंट एंड द क्लिनिकल डायग्नोसिस दो चीजें गाइडिंग फैक्टर हैं
यहाँ पे गाइडिंग फैक्टर क्या है, इस थेरेपी को क्या चीज है जो कि गाइड करता है कि वो आगे बढ़े। तो गाइडिंग फैक्टर जो है वो है क्लिनिकल डायग्नोसिस। जो भी डायग्नोसिस थेरेपिस्ट करते हैं वो है गाइडिंग फैक्टर, और क्लाइंट के सिम्टम, क्लाइंट सिम्टम, ये दो इम्पॉर्टेंट गाइडिंग फैक्टर हैं बिहेवियर थेरेपी के, क्लिनिकल डायग्नोसिस एंड क्लाइंट सिम्टम। ये गाइड करते हैं कि किस टेक्निक को हम लोग यूज करेंगे, द विच टेक्निक टू बी यूज बाय द बिहेवियरिस्ट और द थेरेपिस्ट। ये गाइडिंग फैक्टर किस चीज में मदद करते हैं, चूजिंग द टेक्निक, चूजिंग द टेक्निक, किस टेक्निक को चूज करना है हमें, किस क्लाइंट के साथ किस टेक्निक को चूज करना है, बिकॉज एवरी क्लाइंट सिम्टम्स आर डिफर फ्रॉम डिफर होते हैं, कोई भी सेम नहीं होंगे, कोई कुछ बताएगा कोई कुछ बताएगा, क्लिनिकल डायग्नोसिस भी सेम नहीं होता। तो ये दो गाइडिंग फैक्टर होते हैं जो बिहेवियर थेरेपिस्ट की मदद करते हैं टेक्निक को चूज करने में फॉर द क्लाइंट। सो एवरी पेशेंट्स आर डिफर, लाइक फॉर डिप्रेसिव पेशेंट, द पेशेंट हु आर सफरिंग फ्रॉम डिप्रेशन, उनके लिए एक डिफरेंट टेक्निक होगी। द पर्सन हु आर सफरिंग फ्रॉम एनी काइंड ऑफ फोबिया, दे रिक्वायर डिफरेंट काइंड ऑफ टेक्निक। तो इंट्रोडक्शन पार्ट आपको समझ में आया बिहेवियर थेरेपी का। बिहेवियर थेरेपी कहती है कि साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस के लिए फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न रिस्पॉन्सिबल है, ये प्रेजेंट पे फोकस करता है, पास्ट एक्टिवेट नहीं होता। ये दो गाइडिंग फैक्टर है बिहेवियर थेरेपिस्ट के लिए फॉर चूजिंग एनी काइंड ऑफ टेक्निक फॉर अ पर्टिकुलर डिसऑर्डर फॉर पर्टिकुलर क्लाइंट। ओके, देन कुछ इसमें फैक्टर्स हैं जो कि रेस्पॉन्सिबल हैं। तो थ्री पॉइंट्स आपने लिख लिया, नाउ द फोर्थ पॉइंट आई एम राइटिंग, दिस इज ऑल पॉइंट यू विल मेंशन इन द इंट्रोडक्शन, ये सारे इंट्रोडक्शन के ही पार्ट है। व्हाट इज द फोर्थ एंड द लास्ट पॉइंट रिलेटेड टू द इंट्रोडक्शन, फाउंडेशन। बिहेवियर थेरेपी का फाउंडेशन यानी बेसिस क्या है, इसका फाउंडेशन क्या है, द फाउंडेशन ऑफ बिहेवियर थेरेपी। ओके, सबसे पहला ये है कि फॉर्मुलेटिंग द फॉल्टी बिहेवियर, फॉर्मुलेट करना फॉल्टी बिहेवियर क्या है, यानी आप कह सकते हो कि फाइंडिंग आउट फॉल्टी बिहेवियर, कौन सा ऐसा बिहेवियर है जो कि फॉल्टी है, ये फाइंड आउट करना, फाइंडिंग आउट फॉल्टी बिहेवियर। सेकेंड स्टेप, the factors which reinforce and maintain this behavior and devising method by which they can be changed. Second, क्या पहले तो finding out करना कि faulty behavior क्या है, और ये भी find out करना कि उस behavior को कौन factors को find out करना, finding out the factors which are reinforcing, जो उस behavior को reinforce कर रहे हैं और maintain कर रहे हैं, which are reinforcing and maintaining those behavior, which are reinforcing and maintaining those behavior. This is the second point. What is the third point? मतलब सबसे पहला क्या है, foundation. मैं foundation बता रही हूँ बच्चों, behavior therapy का foundation क्या है, यानी इसमें पहले तो faulty behavior को find out करना, फैक्टर्स फाइंड आउट करना कि जो कि उसको रिपोर्स कर रहे हैं और मेंटेन कर रहे हैं, और थर्ड है मेथड का यूज करना, डिवाइजिंग मेथड। अब कौन सा मेथड आप यूज करोगे, डिवाइजिंग मेथड, अप्रोप्रिएट मेथड। सो दिस इज ऑल द पार्ट ऑफ द इंट्रोडक्शन ऑफ बिहेवियर थेरेपी। प्लीज नोट इट डाउन दीज पॉइंट्स, दिस विल हेल्प यू टू मेक द नोट्स। अब हम लोग इसके सेकेंड एस्पेक्ट पे चलेंगे, विच इज अ मेथड ऑफ ट्रीटमेंट। हैव यू रिटन इट, दिस थेरेपी अगेन आई विल मेक इट फॉर यू इन द टू पार्ट्स,
ओके सो अप टू दिस वन विल बी द पार्ट वन एंड द बिहेवियर टेक्निक विल बी डिस्कस इन द सेकेंड पार्ट. अंडरस्टूड? सो हमने एक पार्ट अभी डिस्कस किया इंट्रोडक्शन. मैंने बताया कि ये आपसे थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, इंट्रोडक्शन, मेथड और बिहेवियर टेक्निक. इंट्रोडक्शन आपको समझ में आ गया, इंट्रोडक्शन हमने डिस्कस कर लिया. अब हम लोग पढ़ेंगे मेथड ऑफ ट्रीटमेंट. आई होप आपने इससे सारे पॉइंट्स को नोट डाउन किया होगा. यू ऑल हैव नोटेड इट डाउन ऑल द पॉइंट्स. नाउ सेकंड है मेथड ऑफ ट्रीटमेंट. मेथड ऑफ नोटेड डाउन. सो हमने जाना बच्चों कि बिहेवियर थेरेपी क्या करती है. बिहेवियर थेरेपी प्रेजेंट को लेके चलती है, पास्ट को नहीं. बिहेवियर थेरेपी ये मानती है कि अगर किसी पर्सन में कोई साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस है या कोई एबनॉर्मल बिहेवियर है तो उसके रीजन क्या है, फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न या थॉट पैटर्न, उसको जिम्मेदार मानते हैं. देन बिहेवियर थेरेपी तीन चीजों पे फोकस करती है या उसको जानने की कोशिश करती है. सबसे पहला कि फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न क्या है, फिर कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो उस फॉल्टी बिहेवियर को रिइंफोर्स कर रहे हैं और मेंटेन कर रहे हैं, एंड फाइनली अकॉर्डिंगली द थेरेपिस्ट विल चूज द टेक्निक. वी ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ क्लाइंट, फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ प्रॉब्लम द टेक्निक्स टू बी चूजन इज ऑल्सो डिफर. लाइक फॉर द एंग्जाइटी पेशेंट्स वी चूज अ डिफरेंट टेक्निक, फॉर फोबिक पेशेंट्स वी हैव अ डिफरेंट टेक्निक. So this is all the basic about the behavior therapy. Now the second phase which we have to understand is the method of treatment. Treatment इसमें कैसे होता है, हम लोग behavior therapy में treatment कैसे करते हैं. So let us study about it. So the method of treatment which behavior therapist use mainly is बिहेवियरल एनालिसिस. ये करते हैं हम लोग. जैसे फॉर एग्जाम्पल इन साइकोडायनेमिक थेरेपी जो मैथड्स द साइकोडायनेमिक थेरेपिस्ट और द सिगमंड फ्रेड वॉज यूजिंग इन ऑर्डर टू नो द इंट्रा साइकिक कॉन्फ्लिक्ट, सो दैट इज द फ्री एसोसिएशन एंड ड्रीम एनालिसिस. सिमिलरली इसमें हम लोग बिहेवियर एनालिसिस करते हैं. इट इज अ मैथड बिहेवियर behavioral analysis. So keep it in mind children, it is again a very important question for your 1 marks and board exam. Behavioral analysis, behavior therapy mein kis technique ya kis method ka use hota hai, the method is used is behavioral analysis. Hum kya karte hain, behavior ki analysis karte hain. Kaise karte hain, kaise karenge, through interview karenge. Interview is one of the method, psychological method and scientific method. Interview करेंगे हम client को और जानने की कोशिश करेंगे क्या चीजें, malfunctioning behavior, antecedent of faulty learning and fact. तो हम लोग क्या जानने की कोशिश करेंगे interview से. पहला malfunctioning behavior को, कौन सा behavior है जो malfunction है, malfunctioning behavior. Malfunctioning behavior, ठीक है. फिर सेकेंड हम लोग जानने की क्या करेंगे कि एंटीसीडेंट ऑफ फॉल्टी लर्निंग, एंटीसीडेंट malfunctioning behavior, antecedents of faulty learning, antecedents of faulty learning. थर्ड क्या जानने की कोशिश करेंगे,
फैक्टर्स दैट मेंटेन और कंटिन्यू फॉल्टर लर्निंग, फैक्टर्स यानी आप समझ सकते, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो मेंटेनिंग फैक्टर्स, मेंटेनिंग फैक्टर्स, मेंटेनिंग फैक्टर्स किसके, फॉल्टी लर्निंग के, फॉल्टी लर्निंग, मेंटेनिंग फैक्टर्स ऑफ फॉल्टी लर्निंग। सो बच्चों हम लोग क्या चीजें देख रहे हैं, हम लोग कौन से मेथड का यूज कर रहे हैं, हम लोग बिहेवियरल एनालिसिस कर रहे हैं। बिहेवियरल एनालिसिस में हम इंटरव्यू के थ्रू ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि माल फंक्शनिंग बिहेवियर क्या है, फॉल्टी लर्निंग जो हो रही है उसके एंटीसिपेट फैक्टर क्या है। दो फैक्टर हम लोग इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक होता है एंटीसिपेट फैक्टर एंड दूसरा होता है मेंटेनिंग फैक्टर। एंटीसिडेंट यानी क्या ऐसा हुआ होगा, व्हाट इज द फैक्ट, ऐसा एंटीसिडेंट इवेंट क्या है जिसकी वजह से वो फॉल्टी लर्निंग हुई, और कौन से ऐसे फैक्टर है जो उस फॉल्टी लर्निंग को मेंटेन किए हुए हैं, चेंज भी नहीं होने दे रहे, तो ये भी हम लोग जानते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल समझ में आ रहा होगा बिहेवियर थेरेपी क्या लिखो दिया आप लोग एग्जाम में, देन उसके बाद आप मेथड ऑफ ट्रीटमेंट जो ये टॉपिक है सेकेंड पार्ट जो है इसमें आप क्या क्या चीजें डील करोगे। पॉइंट्स में मैं आप सभी को ये चीजें समझा रही हूँ, जितना पॉइंट्स में आप आंसर लिखोगे या पॉइंट्स में समझोगे आपको वो इन्फॉर्मेशन आपके मेमोरी में लंबे समय के लिए विल बी रिटेन इन योर मेमोरी सिस्टम फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। ओके, आपकी लर्निंग जल्दी होगी और आप समझोगे। आई थिंक बिहेवियर थेरेपी इतनी बार डिस्कस कर लिए, इतनी चीजें डिस्कस कर लिए, अब तो बहुत सी चीजें समझ में आ रही होंगी कि बिहेवियर थेरेपी है क्या, किन चीजों पे फोकस कर रहा है। ठीक है, फॉल्टी लर्निंग की बात हो रही है, फॉल्टी बिहेवियर पैटर्न की बात हो रही है, एंटीसिडेंट फैक्टर और मेंटेनिंग फैक्टर ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जानना बहुत जरूरी होता है थेरेपिस्ट के लिए। तो इनके बारे में भी हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे, डेफिनेशन भी आपको इसमें लिखनी पड़ेगी। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट इसमें होगा जिसमें आप ये लिखोगे कि इन तीनों को आप डिफाइन करोगे, कौन सी, पहला मैल फंक्शनिंग बिहेवियर क्या होता है, मैल फंक्शनिंग बिहेवियर क्या होता है, फिर एंटीसिडेंट क्या होता है। मैल फंक्शनिंग बिहेवियर आर दोज बिहेवियर विच कॉज डी स्ट्रेस टू द क्लाइंट, ये वो बिहेवियर होते हैं विच कॉज डी स्ट्रेस, ये डी स्ट्रेस लाते हैं मैल फंक्शनिंग बिहेवियर। एंटीसिडेंट फैक्टर आर दोज फैक्टर विच प्री डिस्पोज द पर्सन टू इंडल्ज इन दैट बिहेवियर, एंटीसिडेंट फैक्टर पर्सन को उस बिहेवियर में इंडल्ज करते हैं, इंडल्ज इन फॉल्टी बिहेवियर। एंड लास्ट होता है मेंटेनिंग फैक्टर, मैल फंक्शनिंग बिहेवियर वो बिहेवियर जिसकी वजह से पर्सन को डी स्ट्रेस हो रहा है, और एंटीसिडेंट फैक्टर और मेंटेन एंटीसिडेंट फैक्टर पर्सन को उस डी स्ट्रेस में डाल रहे हैं। ठीक है, ये वो फैक्टर है जो पर्सन को उस बिहेवियर में डाल रहे हैं, और मेंटेनिंग फैक्टर वो फैक्टर है जो उसको मेंटेन किए हुए हैं। मान लीजिए कि किसी पर्सन को, फॉर एग्जाम्पल द चाइल्ड वॉज देयर हु आर हैविंग एग्जामिनेशन स्ट्रेस, तो एग्जामिनेशन स्ट्रेस की वजह से ही यूज टू स्टार्ट डूइंग द स्मोकिंग उसने स्टार्टेड, तो स्मोकिंग क्या है, एक तरह का मैल फंक्शनिंग बिहेवियर है जिसकी वजह से डी स्ट्रेस हो सकता है उसको आगे जाके कि एक बिहेवियर उसने डेवलप कर लिया। और एंटीसिडेंट फैक्टर ये हो सकते हैं कि एग्जामिनेशन स्ट्रेस इज एन एंटीसिडेंट फैक्टर, उस एग्जामिनेशन स्ट्रेस की वजह से उसने स्मोकिंग स्टार्ट की, नाउ स्मोकिंग स्टार्ट तो कर दी उसने, एक मैल फंक्शनिंग बिहेवियर स्टार्ट कर दिया बिकॉज ऑफ द एंटीसिडेंट फैक्टर, क्या था, एग्जाम का स्ट्रेस था उसकी वजह से उसने स्टार्ट किया था, अब वो उसको डी स्ट्रेस दे रहा है, अब वो उसे छोड़ नहीं पा रहा है। ठीक है, तो डी स्ट्रेस दे रहा है, ये मैल फंक्शनिंग बिहेवियर, स्मोकिंग मैल फंक्शनिंग बिहेवियर। कुछ मेंटेनिंग फैक्टर भी है जिसकी वजह से वो बिहेवियर कंटिन्यू है, जैसे उसके पीयर ग्रुप्स उसको छोड़ने नहीं दे रहे,
उसको बार बार वो अगर वो छोड़ना भी चाह रहा है स्मोकिंग, तो उसे फिर से वो इनकरेज कर रहा है, रिन्फोर्स कर रहा है। मेंटेनिंग फैक्टर वो फैक्टर होते हैं जो आपको रिन्फोर्स करते हैं, इनकरेज करते हैं उस चीज को बार बार करने के लिए, ठीक है। तो मेंटेनिंग फैक्टर दोज फैक्टर विच लीड टू द परसिस्टेंस ऑफ द फॉल्टी बिहेवियर, ठीक है। तो एन एग्जाम्पल वुड बी यंग पर्सन हु हैज एक्वायर्ड द मैल फंक्शनिंग बिहेवियर स्मोकिंग एंड सीक हेल्प टू गेट राइट ऑफ स्मोकिंग, ठीक है। बिहेवियर एनालिसिस कंडक्टेड बाय इंटरव्यूइंग द क्लाइंट एंड द फैमिली मेंबर रिवील दैट पर्सन स्टार्टेड स्मोकिंग व्हेन ही वाज प्रिपेयरिंग फॉर द एनुअल एग्जाम। ही हैड रिपोर्टेड रिलीफ फ्रॉम एंजाइटी अपॉन स्मोकिंग। द एंजाइटी प्रोवोकिंग सिचुएशन वुड बी द पॉजिटिव और एंटीसिडेंट फैक्टर, मैंने बताया अभी एग्जामिनेशन टाइम। द फीलिंग ऑफ रिलीफ विल बिकम द मेंटेनिंग फैक्टर। रिलीफ भी हो सकता है, पीयर ग्रुप ही नहीं, सिर्फ जो रिलीफ उसको मिल रहा है स्मोकिंग से वो भी मेंटेनिंग फैक्टर हो सकता है फॉर हिम टू कंटिन्यू स्मोकिंग। द क्लाइंट हैज एक्वायर्ड द ऑपरेंट रेस्पॉन्स ऑफ स्मोकिंग विच इज मेंटेन्ड बाय द रिन्फोर्सिंग वैल्यू ऑफ रिलीफ फ्रॉम एंजाइटी। सो ये इसी चीजों पे ये पूरा थेरेपी बेस्ड है। आई थिंक आप समझ रहे होंगे कि मैल फंक्शन बिहेवियर क्या है, एंटीसिडेंट फैक्टर क्या है, मेंटेनिंग। आप इसको लिख सकते हैं परसिस्टेंस ऑफ दी, ये क्या करता है, मेंटेन करता है परसिस्टेंस ऑफ दी फॉल्टी बिहेवियर, परसिस्टेंस ऑफ दी फॉल्टी बिहेवियर। तो ये आपके लिए जानना बहुत जरूरी है बच्चों की मैथड क्या यूज हो रहा है, बिहेवियर एनालिसिस टेक्निक हो रही है और इसमें हम इंटरव्यू कर रहे हैं और इन चीजों को जानने की कोशिश कर रहे हैं। ये क्या हो रहा है, ये क्या आप समझ रहे हो, मैल फंक्शनिंग बिहेवियर, एंटीसिडेंट पैटर्न, ये क्या है, हम एनालिसिस ही तो कर रहे हैं, बिहेवियर की एनालिसिस ही तो कर रहे हैं, ठीक है, इंटरव्यू के थ्रू। तो एग्जांपल स्मोकिंग आप दे सकते हो, जो मैंने बताया कि मैल फंक्शनिंग बिहेवियर स्मोकिंग है, एंटीसिडेंट फैक्टर एग्जामिनेशन स्ट्रेस है और मेंटेनिंग फैक्टर क्या है, उसको उससे रिलीफ मिल रहा है, ही बिकम एडेक्टिव ऑफ देयर। और इसके लिए पीयर प्रेशर भी हो सकता है मेंटेनिंग फैक्टर के, अगर वो छोड़ना भी चाह रहा है तो पीयर ग्रुप उसके ऐसे हैं कि वो उसको नहीं छोड़ने दे रहा है, उस फॉल्टी बिहेवियर से ओवरकम नहीं कर पा रहा है, ठीक है। सो मेन एम इस थेरेपी का होता है कि एस्टिंग्विश और एलिमिनेट द फॉल्टी बिहेवियर एंड सब्स्टिट्यूट देम विद द अडैप्टिव बिहेवियर पैटर्न। द होल बिहेवियर थेरेपी हैज द ओनली द मेन एम। आप ये भी नोट डाउन करोगे, आप इंट्रोडक्शन बताओगे, मेथड बताओगे, फिर उसके बाद आप लास्टली ये भी बता सकते हो कि एम और गोल क्या है बिहेवियर थेरेपी का। बिहेवियर थेरेपी का मेन गोल ये है कि ये फॉल्टी बिहेवियर को फाइंड आउट करना और इसे अडैप्टिव बिहेवियर से सब्स्टिट्यूट करना, चेंज करना। तो इसके लिए दो चीज़ें थेरेपिस्ट करते हैं, एक होता है एंटीसिडेंट ऑपरेशन और सेकेंड होता है कंसिक्वेंट। आई एम गोइंग टू रब इट विद द होप कि आपने चार्ट बनाया होगा, दिस विल गिव यू अ वेरी हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग। प्लीज मेक इट और टेक अ स्क्रीनशॉट इमीडिएटली। इस गोल को अचीव करने के लिए, जो गोल बिहेवियर थेरेपी का है, तो उस गोल को अचीव करने के लिए थेरेपिस्ट क्या करते हैं, दो तरह का ऑपरेशन करते हैं, ऑपरेशन दो तरीके के करते हैं। एक करते हैं एंटीसिडेंट ऑपरेशन। सो द टू पार्ट्स वी हैव डिस्कस ऑफ बिहेवियर थेरेपी इन दिस वीडियो। The last part, which is a behavioral technique, which come in the next video. Okay, it should be clear to you all. Antecedent operation, और क्या करते हैं? Consequent operation. Antecedent operation and consequent operation करते हैं. ये दो operation करते हैं हम लोग, ठीक है? Psychology is also a science. एंटीसिडेंट ऑपरेशन में क्या करते हैं, कंट्रोल बिहेवियर बाय चेंजिंग समथिंग दैट प्रिसीड सच अ बिहेवियर। जैसे अगर कोई फॉल्टी बिहेवियर है और उसको कोई फैक्टर है जो उसको प्रिसीड कर रहा है, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, चेंज करने की कोशिश करते हैं। एंड द चेंज कैन बी डन बाय इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग द रिइंफोर्सिंग वैल्यू ऑफ ए पर्टिकुलर कॉन्सिक्वेंस एंड दिस इज कॉल्ड एस्टैब्लिशिंग ऑपरेशन। ठीक है,
सो एंटीसिडेंट ऑपरेशन क्या हो रहा है, कंट्रोल बिहेवियर बाय चेंजिंग समथिंग दैट प्रीसीड्स सच बिहेवियर, ओके। और कंसीक्वेंट ऑपरेशन क्या होता है, बेसिकली हम रिइंफोर्स करते हैं। वन सेकेंड, सबसे बड़ी बात आपको ये जानना बहुत जरूरी है बच्चों कि दो ऑपरेशन होते हैं, एंटीसिडेंट और कॉन्सिक्वेंट। एंटीसिडेंट मीन्स जिस वजह से पर्सन वो फॉल्टी बिहेवियर कर रहा है उसको चेंज करना, उसकी वैल्यू को इंक्रीज और डिक्रीज करना, इसी को हम लोग एस्टैब्लिशिंग ऑपरेशन भी कहते हैं। और कंसिक्वेंट ऑपरेशन मीन्स जब वो चीज एस्टैब्लिश हो गया, एंटीसिडेंट यानी पहले की बात हो रही है, कंसिक्वेंट यानी जो रिजल्ट है, आउटकम है, अब वो आउटकम आपको मिल गया तो अब आप उसको मेंटेन कर रहे हो। यानी एंटीसिडेंट क्या होता है, एस्टैब्लिशिंग ऑपरेशन, एस्टैब्लिशिंग होता है ये, ओके, यू कैन सी द स्पेलिंग शुड बी राइट, एस्टैब्लिशिंग। और कॉन्सिक्वेंट क्या होता है, ये मेंटेनिंग ऑपरेशन होता है, इट इज अ मेंटेनिंग ऑपरेशन। ये एस्टैब्लिशिंग होता है, ये मेंटेनिंग होता है, उसको मेंटेन करना, जिसमें हम रिइंफोर्समेंट भी देते हैं। कैसे मेंटेन करते हैं, रिइंफोर्सिंग करके, रिइंफोर्स करके। और इसको क्या बोलते हैं, एस्टैब्लिश करना। जैसे एक एग्जांपल है, इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझेंगे कि मान लीजिए एक बच्चा है वो अपना डिनर नहीं लेता, अ चाइल्ड वाज देयर वाज नॉट टेकिंग हिज डिनर, तो इस ये डिनर नहीं लेना एक फॉल्टी बिहेवियर हो गया। तो इस बिहेवियर का रीजन जानने की कोशिश किया गया, तो ये देखा गया कि इवनिंग में वो एक हैवी स्नैक्स ले ले रहा है। तो एंटीसिडेंट ऑपरेशन क्या करेंगे, उसके स्नैक्स को या तो इंक्रीज और डिक्रीज करना, यानी हम हैवी ना करके लाइट स्नैक्स दें, या उसको स्नैक्स ना दें, तो जिसकी वजह से वो डिनर के टाइम तक उसे बहुत ही बिकम वेरी हंग्री। तो हमने ये क्या किया, एंटीसिडेंट ऑपरेशन किया। और कंसिक्वेंट क्या करेंगे, अब जब बच्चा डिनर ले ले रहा है तो उसको रिइंफोर्स करेंगे, मतलब वेरी गुड बोलेंगे, उसको प्रेज करेंगे और उस बिहेवियर को मेंटेन करके रखेंगे, यानी ट्राई टू अवॉइड द स्नैक्स और गिव हिम द लाइट स्नैक्स। सो दिस इज ऑल अबाउट द बिहेवियर थेरेपी। ये सारी कुछ चीजें हम लोग बिहेवियर थेरेपी में कर रहे हैं। आई होप यू अंडरस्टैंड to me, and thank you so much for carefully listening and observing. Thank you.